बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हेलो एवरीबॉडी, कैसे हैं आप लोग? ठीक ठाक हैं? आज का जो मेरा टॉपिक है वो बच्चों की एक बहुत खूबसूरत सीरीज है। उसको तो मैं बाद में एक्सप्लेन करूंगा सीरीज को। जो आई वुड लाइक टू रीड ए पोएम कि बच्चे जो है ना, चिल्ड्रन लर्न व्हाट दे लिव, कि जैसे हम बच्चों के साथ बर्ताव करेंगे, जैसे हम उनको ट्रीट करेंगे, बच्चे उसी तरीके से वो रहेंगे और उसी तरीके से उनकी पर्सनालिटी जो है ना वो भी डिवेलप होती है। अब ये बड़ी खूबसूरत पोएम है। कहते हैं, इफ चिल्ड्रन लिव विद क्रिटिसिज्म दे लर्न टू कंडेम, इफ चिल्ड्रन लिव विद हॉस्टिलिटी दे लर्न टू फाइट, if children live with ridicule they learn to be shy, if children live with tolerance they learn to be patient, if children live with encouragement they learn confidence, if children live with praise they learn to appreciate, if children live with fairness they learn justice, if children live with security they learn to have faith, if children live with approval they learn to like themselves, if children live with acceptance and friendship they learn to find love in the world. It's a beautiful poem. इसमें सारी चीजें बता दी हैं कि आप बच्चों के साथ जिस तरह का आप बर्ताव घर में करेंगे, बच्चे उसी तरह जो है ना वो बड़े होके फिर उन्होंने वही करना है जो जिस तरह आपने किया है। तो इसलिए मेरी सब पेरेंट्स से, टीचर्स से, जितने भी जो है ना स्टेक होल्डर, उनसे रिक्वेस्ट है कि आप बच्चों को जो है ना छोटी छोटी चीजों पे अप्रिशिएट करना सीखें। बच्चों को घर में ड्राई नहीं। मेरे पास सीरीज है 6 वॉल्यूम की, व्हाई डज माई बॉडी डू दैट, कि हमारे जिस्म में मुख्तलिफ तरह की चीजें जो है ना वो क्यों होती हैं, उसका क्या रिएक्शन होता है, उसका क्या फायदा है, उसका क्या नुकसान है। तो ये 6 वॉल्यूम्स हैं, बड़े इंटरेस्टिंग। इसमें जो है ना सबसे पहला वॉल्यूम जो मैं उठाऊंगा ये है स्नीज, के व्हाई डू वी स्नीज, उसकी क्या वजह है। अब आप देखिए बुक्स का कॉन्सेप्ट, ये कॉन्सेप्चुअल लर्निंग है। कॉन्सेप्ट वही है, टीचिंग टिप्स फॉर पेरेंट्स एंड टीचर्स बिफोर रीडिंग द बुक, ड्यूरिंग रीडिंग द बुक एंड आफ्टर रीडिंग द बुक। और फिर ये जो है ना ये कंटेंट्स आ जाते हैं। ए टाइनी टिकल। अब देखिए स्नीज, स्नीजिंग हम क्यों करते हैं, डिस्कवर व्हाई स्नीज हैपन एंड हाउ दे हेल्प प्रोटेक्ट योर बॉडी। ये आपकी बॉडी को प्रोटेक्ट कर सकते हैं। ये पर्टिकुलर जो बुक है, दिस बुक एक्सप्लोर द फैसिनेटिंग रोल ऑफ योर नोज एंड इम्यून सिस्टम इन क्लियरिंग इरिटेंट्स लाइक डस्ट, पोलन और जर्म जो आपके नोज में आ जाते हैं, कीपिंग योर रेस्पिरेटरी सिस्टम हेल्दी। अब इसमें यही है कि जी ये देखें, यहां से पहली चीज जो है ना वो इसमें आई है कि I smell a pretty flower, then I feel a tickle in my nose, suddenly something happens, achoo, you know, I start sneezing. फिर में जाके उन्होंने वही जो है ना ये दिया हुआ है कि जी see it happens, कि कैसे जी sneeze happen after you breath in, you get tickle। ये सारा जो है ना sneezing का पूरा प्रोसेस दिया हुआ है और फिर उन्होंने ग्लॉसरी दी हुई है। अब दूसरा वॉल्यूम जो है यॉन पे, कि जी why do we yawn। अब सबसे आपको ये चीज समझनी चाहिए कि जी ये ऐसे होता क्यों है। या तो आप जब आप कोई बुक पढ़ रहे हैं और आपको उसकी समझ नहीं आ रही है तो आप यॉन करते हैं। आप किसी मीटिंग में बैठे हुए हैं, आप चीजों को ग्रास्प नहीं कर रहे हैं, आप यॉनिंग शुरू कर देते हैं। तीसरा वॉल्यूम जो है ना वो हमारे पास जो है ना ये आ गया ग्राउंड पे। ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग वॉल्यूम है ग्राउंड, के हमारे पेट के अंदर जो है ना वो जो है ना कभी कभी मरोड़ आ जाते हैं, कभी कभी जो है ना वो पेट में, तो वो हम कहते हैं कि जी हमारे पेट के अंदर क्या हो रहा है, मरोड़ आने क्यों शुरू हो गए। उसके बाद हमारे पास अगला वॉल्यूम है हिकअप। अब हिकअप जो है हिचकी लगना, एक्सप्लेन कर रहे हैं। ये देखिए यहाँ पे पहले पेज पे, ए सडन साउंड, इट इज द टाइम फॉर लंच, आई स्लर्प डाउन लॉट्स ऑफ नूडल्स, देन समथिंग हैपेंड, हिकअप। व्हाई डज माई बॉडी डू दैट। अब यहां पे देखें, एवरीवन हिकअप्स, एडल्ट्स एंड किड्स डू इट, एडल्ट्स एंड किड्स बोथ दे डू इट, इवन बेबीज मेक दिस साउंड, उनको भी हिकअप की होती है। हाउ डज इट हैपन, इट बिगिंस व्हेन यू ब्रेथ। स्वेट, कि व्हाई डू वी स्वेट, हमें पसीना क्यों आता है। देखिए कितने इंटरेस्टिंग चीज आप बच्चों को
और ये जो है ना, ये आपका ग्रेड लेवल जो है, दिस इज ग्रेड 3 टू ग्रेड 6 तक ये बच्चे यूज कर सकते हैं। जब हम नर्वस होते हैं फिर भी हमें स्वेट आता है, खौफ का पसीना भी उसको कहते हैं। अच्छा जी, जब हमें गर्मी लगती है पसीना आता है, हम एक्सरसाइज करते हैं पसीना आता है। अब आखिरी इसके अंदर जो वॉल्यूम रह गया है वो है फाट, जिसमें हम लोग जो है ना बहुत ज्यादा इसको हम पता नहीं क्यों हम शाय फील करते हैं। हालांकि साहब एक्सप्लेन कर रहे हैं, कोई शर्म की बात नहीं है, दैट्स अ नेचुरल प्रोसेस। बच्चों को आप सिखाने में कोई शर्म न करें, बच्चों को पता होना चाहिए कि व्हाई दिस थिंग हैपेंस। तो अब इसके अंदर जो है ना, आपने ये देखा कि ईच बुक इन दिस सीरीज ब्रिंग्स to light the wonders of the human body, offering a fun and engaging way to understand these common and everyday जो ना वो problems हैं, या आप उनको जो हम करते हैं मतलब functions हैं, उनको आप समझ सकते हैं। तो मेरा ख्याल है कि ये सीरीज बड़ी इंटरेस्टिंग है, और ये मेरा ख्याल एवरी पेरेंट शुड हैव दिस सीरीज एट होम, और स्कूल लाइब्रेरी में तो इट्स ए मस्ट। थैंक यू वेरी मच।